That time I got reincarnated as a slime, Fall 2018 और Winter 2019 की टॉप हिट सीरीज में से एक थी। एक ऐसा एनिमे जिसने अपने चार्म और डेप्थ से ऑडियंस को मंत्रमुग्ध कर दिया है। हमारे साथ जुड़ें क्योंकि हम इस शानदार कहानी की लेयर्स को अनवेल करेंगे और इसके अंदर छुपे मैजिक को जानेंगे। That time I got reincarnated as a slime सभी को एक रिफ्रेशिंग स्टोरी दिखाता है जिसमें वंडर और एडवेंचर भी शामिल है, जो एंजॉयबल और एक्साइटिंग दोनों है। हालांकि इसके नैरेटिव में बाकी सीरीज जैसे प्लॉटिंग और हाई स्टेक्स की कमी हो सकती है, लेकिन यह अपनी पॉजिटिविटी और हार्टफेल्ट स्टोरी टेलिंग से इसकी भरपाई कर देता है। एक हम्बल स्लाइम से एक जेंटल लीडर बनने तक रिमुरु टेम्पेस्ट की जर्नी, फ्रेंडशिप की पावर और एक बेहतर दुनिया की खोज का एक प्रमाण है। हालांकि सीरीज कभी कभी अपनी पेस और स्ट्रक्चर में लड़खड़ा जाती है। घुमावदार प्लॉट्स और डिसजॉइंटेड आर्क्स इसके ओवरऑल इंपैक्ट में प्रॉब्लम बढ़ा देते हैं। ब्रेथ टेकिंग ब्यूटी और चार्म की दुनिया में ट्रांसपोर्ट होने के लिए तैयार हो जाइए, जहां हर फ्रेम इसके क्रिएटर्स की आर्टिस्ट्री और स्किल्स को दिखाता है। That time I got reincarnated as a slime के विजुअल्स किसी मास्टरपीस से कम नहीं है। वाइब्रेंट कलर्स और फ्लूइड एनिमेशन टेम्पेस्ट के फैंटास्टिकल रेल्म को काफी अच्छे से शो करते हैं। हरे भरे जंगलों से लेकर विशाल शहरों तक हर सेटिंग को सावधानी और बारीकी से दिखाया गया है, जो व्यूअर्स को लाइफ और वंडर से भरी दुनिया में डुबो देता है। इंस्ट्रूमेंटल साउंड के लिए इंडिविजुअल थीम्स और ट्रैक्स को याद रखना इतना मुश्किल भी नहीं है। फिर भी मुझे याद है कि यह अच्छा था, कभी कभी ड्रामेटिक और कुल मिलाकर एनिमे की हर सिचुएशन के लिए बराबर था। इसका पहला ओपनिंग सॉन्ग अट्रैक्टिव है और इसमें अच्छा एनिमेशन है। वहीं मुझे इसका पहला एंडिंग सॉन्ग कुछ खास नहीं लगा, लेकिन दूसरा सॉन्ग म्यूजिक और एनिमेशन दोनों के मामले में इंटरेस्टिंग था। 10 स्लाइम के लिए इसका दूसरा ओपी भी ठीक था। सारी वॉइस एक्टिंग बहुत अच्छी है और मैं मॉडर्न एनिमे से यही उम्मीद करता हूं। रिमुरु की आवाज जिसे मिहो ओकासाकी ने दी है, जो एनिमे सेयू वर्ल्ड में एक बिल्कुल नया टैलेंट है और उसने बहुत अच्छा काम किया है। वह किसी तरह प्यारी और अट्रैक्टिव लगने के साथ साथ मैच्योर और एक्सपीरियंस्ड भी लगने में कामयाब रही। यह रिमुरु के लिए एकदम सही आवाज है। That time I got reincarnated as a slime कोई कैरेक्टर ड्रिवन स्टोरी नहीं है और मेन कैरेक्टर रिमुरु को छोड़कर बाकी कैरेक्टर्स इसके बेस्ट फीचर में से नहीं है। सभी कास्ट सिंपल टाइप्स में फिट होते हैं। इनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जिनका डेवलपमेंट उनके सिंपल मॉडल से ज्यादा नहीं हो सका। ऐसा लग रहा था जैसे कुछ सपोर्टिंग कास्ट मेंबर्स के बीच ज्यादातर सिमिलैरिटीज ही थीं। एक एग्जाम्पल के लिए मिलिम, एलिस और द स्पिरिट या फेरी क्वीन, जो बेसिकली एक ही पर्सनालिटी के थे। अगर रिमुरु नहीं होता तो मैं ये कहता कि 10 स्लाइम का कैरेक्टराइजेशन एवरेज या 5 में से 10 था। हालांकि रिमुरु ने अपने चार्म, वार्मथ, इंटेलिजेंस, मैच्योरिटी और कॉन्फिडेंस से शो को बचा लिया। मुझे ऐसा लगा कि उसे हर तरह से पसंद किए जाने के हिसाब से बनाया गया है। मुझे रिमुरु के बारे में सब कुछ पसंद आया। एबिलिटीज, पर्सनालिटी, सेंस ऑफ ह्यूमर, सेल्फ अवेयरनेस, क्लेवरनेस और होप। That time I got reincarnated as a slime का असली मजा इसके सेंस ऑफ फन और एडवेंचर में है। अपनी कमियों के बावजूद सीरीज एक हार्ट वार्मिंग और अपलिफ्टिंग स्टोरी दिखाती है जो सभी एज के ऑडियंसेस को पसंद आती है। चाहे आप फैंटेसी, एक्शन या कॉमेडी के फैन हो, इस डिलाइटफुल एनिमे में हर किसी के लिए पसंद करने लायक कुछ न कुछ है। इस शो में एंजॉय करने के लिए बहुत कुछ है। यदि आपको फैंटेसी, एक्शन, एडवेंचर, पावरफुल मेन कैरेक्टर्स और कॉमिक मोमेंट्स वाले शो पसंद हैं, तो इसे एक बार जरूर देखें। मैं इस एनिमे को 10 में से 8 की रेटिंग देता हूं। अपने कैप्टिवेटिंग नैरेटिव, स्टनिंग विजुअल्स और अच्छे कैरेक्टर्स के साथ इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि इस सीरीज ने दुनिया भर के दर्शकों के दिलों पर कब्जा कर लिया है। तो क्यों ना इस एडवेंचर में शामिल होते हैं और देखते हैं कि रिमुरु की जर्नी हमें कहां ले जाती है। आखिरकार टेम्पेस्ट की दुनिया में कुछ भी पॉसिबल है।